सो ये हिकअप्स अगर आपको लगता है कि मदर के स्पाइसी फूड खाने से आ रहे हैं, वेल देन दैट्स रॉन्ग। मैनी टाइम्स हम मदर्स को स्पाइसी फूड प्रेगनेंसी में खाने से मना करते हैं, बट रिमेंबर उसका बेबी के साथ कोई हार्मफुल रिलेशन नहीं है। 13 वीक्स में बेबी के टेस्ट बड्स डेवलप हो जाते हैं और उनका टेस्ट सेंसेशन डेवलप हो जाता है, बट द स्पाइसेस डू नॉट गेट ट्रांसमिटेड टू द एमनियोटिक फ्लूइड और द फीटस पर से। वो सिर्फ न्यूट्रिशंस ट्रांसफर करते हैं। So, if you want your spicy cravings to be fulfilled during the pregnancy, please go ahead. Your baby is absolutely safe.